सली रसूल आँद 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 करीम अम्माबाद फ़ौज बिल्लामिनमिल्लर आज का हमारा मौजू है अल्लाह खूबसूरत है क्या टॉपिक है अल्लाह खूबसूरत है हदीस रसूल सल्लल्लाहु है। अल्लाह जमाल अल्लाह खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद फरमाता है, है। अल्लाह कितनी खूबसूरत है इसका अंदाजा है। आप लगाएं अभी हमने मगरब की नमाज में, में। पुराने, मजीद पुराने मजीद की कौन सी सूरत जो है वो समाध की है अब ये पता नहीं है क्योंकि कुरान फहमी का रवाज नहीं है इसको रूसुल रुण रुण कुरान कहते, कहते हैं सूरत रहमान को, को क्या कहा जाता है रूसुल कुरान कुरान पाक की सारी पार्� खूबसूरती इसके अंदर मौजूद है कुरान की सारी जीनत कुरान का सारा हुसन किसमें हुसने रहमान रहमान में है इसके अंदर जन्नत, जन्नत के मनाजर, मनाजर भी बयान हुए हैं अल्लाह की नेमतें और इसमें तकरार है हर बात के बाद तुम मेरी कौन कौन सी नेमतों पर जुटलाओगे ये हमने आज मगरब की नमाज में सूरत रहमान की तिलावत समाध की है तो ऐसा खूबसूरत खुदा जैसा, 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 जैसा कि हदीस पाक थी में अभी आप आपके सामने, सामने बयान हुआ अल्लाह जमील अल्लाह ख़ूबसूरत है व जमाल और ख़ूबसूरती को तो पसंद फरमाता है।, है इस बात, इस बात से, से क्या मुराद है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये बात फरमाई है इससे मुराद क्या है इससे मुराद है पूरी ज़िंदगी का निज़ाम जो है आपका ये ख़ूबसूरत हो इस खूबसूरती को सिखाने, सिखाने के, लिए, के लिए बताने के लिए एक लाख चौबीस हजार अल्लाह के नुमाइंदे दुनिया में आए उनको हम क्या कहते हैं पैगम्बरान सलाम अम्बिया वो दुनिया में आए अल्लाह का पैगाम लेकर क़ुरान से लेकर वननास तक के अंदर आपको सारा कुछ बताया गया है अल्लाह के मुसव्वरी अल्लाह की इस कायनात के ऊपर पिछले जुमे भी ये बात, बात हुई थी अल मुसव्विर अल हकीम अल्लाह की जात है ये जो मुसव्वर बैठा हुआ है पीछे जो कैसी कैसी सूरतें बनाता है एक शक्ल दूसरे से नहीं मिलती चिरन प्रेन हवाएं दरख्तों को देखें, देखे एक एक पत्ते एक के ऊपर जो है वो नक्शो नगा नजर आते हैं आम का रंग कौन सा, सा है येलो है पीला है अगर ये काला होता फॉर एग्जाम्पल अगर मैंगो का रंग काला होता तो आपको जब आम खाना पड़ता तो आपके मुंह का क्या असर होता सारा मुंह कैसा हुआ होता काला हुआ होता नहीं, नहीं लेकिन उस वो टूके खूबसूरत है उसने जो बनाया, बनाया परफेक्ट बनाया।, बनाया अगर हमारे दांत नीले, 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 होते, नीले होते, होते, होते बात समझ आ रही है तवज्जो दरकार है चंद मिनट की बात फिर इंशाल्लाह आठ दिन के बाद मुलाकात होगी न दमाग शूर यहाँ पर मौजूद होगा तो बात समझने का समझाने का लुफ्फ दोबाल होगा आपके जिसमों की ज़रूरत नहीं है तोज्जो आपने रखनी है ये रवायती दर्श नहीं है यहाँ पर दरस रूहानियत बर इंसानियत चेंज ऑफ ऑर्ट का प्रोग्राम है बेदारियाँ शूर प्रोग्राम है आगाही देने का है अवेयरनेस देनी है वह हकीकतें यहाँ पर आश्कार की जाती हैं जो नहीं बताई जाती को बताता ही नहीं बताए कौन जिसको पता होगा वही हो बताएगा उलझाया जाता जाया है, है समझाया नहीं जाता ना हमारी आवाम को अरबी आती है ना फारसी आती है और दीन सारा अरबी फारसी में है अब करें क्या जाए किधर को ना नाव का पता ना ग्रामरों का पता ना गर्दानों का पता ना फिका ना असूल फिका इनको कम करें तो ये जो है कुरान को आसान तरीन तरीके से आपके सामने पेश करना आपको गोश गुजार करना ताकि मखलूक के खुदा को समझ आए अल्लाह हमें समझाना चाहता है कि उलझाना चाहता है तो हमें उलझाया हुआ है सीधी सीधी सी बात है पिछले दफा भी बात हुई थी कि मोर आपने देखा है मोर कैसा होता है मल्टी कलर्स रंगीन होता है मुख्तलिफ कलर्स होते हैं नक्शो नगारियां होती हैं खूबसूरती होती है वो नाच रहा है रक्स कर रहा है ये जो महवे रक्स है मोर और मोरनी को कौन नचा रहा है वो ही खुदा है ये सॉफ्टवेयर किसने उसके अंदर भरा है रक्स करने का मौज मस्ती में रहने का किसने भरा है वो साहब कुरान अल्लाह की जात क्यों कि अल्लाह खूबसूरत है अल्लाह का दिल चाहा कि मैं एक ऐसा जानवर बनाऊं जिसकी गर्दन बहुत लंबी हो तो क्या किया जराफा बना दिया और जराफे के ऊपर जो डिजाइनिंग है वो कभी देखिए किस कलर की होती है अल्लाह की कुदरतें अल्लाह की निशानियां अल्लाह की मुसवरियां इस पर गौर फिक्र किया करें कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है वही खुदा है तो वो तोते का रंग कैसा बनाया सबज और चोंच उसकी रेड सुरख रंग की लाल बना दी ये उसकी मुसवरी का बेहतरीन नमूना है शाहकार है बुलबुलें चहचहा रही हैं कोयले गा रही हैं सिंगिंग एंड सॉन्ग इन द गार्डन बागों के अंदर ये जो गीत गाए जा रहे हैं तराने गाए जा रहे हैं वो गा रही है कोयल जो है बुलबले चहचहाती हुई आ रही हैं, जा रही हैं। ये सॉफ्टवेयर ये प्रोग्रामिंग करने वाली जात कौन है तो आप अंदाजा लगाएं अल्लाह के मिजाज का अल्लाह के ज़हन का, अल्लाह की सोच का अल्लाह चाहता क्या है मनशाए खुदाबंदी क्या है अल्लाह इस कायनात को खुश देखना चाहता क्या देखना चाहता है और हम परेशान रहना चाहते हैं हमारा मिजाज और अल्लाह का मिजाज बिल्कुल अपोजिट है एक दूसरे से मुख्तलिफ है टकराता है, है।, है। साहबा कराम फरमाते हैं हमने नबी पाक सल्लम से ज़्यादा चेहरा दुनिया में कोई दुन नहीं देख ये क्या वजह तो जो काम नबी पाक करें वो उम्मत के लिए क्या बना सुन्नत तो इस सुन्नत पे अमल करते हैं मुसलमान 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 को देखे मुंह इधर को भेज लेता सलाम लेना तो दूर की बात ये रवैया कहाँ से सीखे हमने अल्लाह के रसूल हमारा दीन तो इतना खूबसूरत है और जो हमारा खुदा है वो भी बहुत खूबसूरत है तो हमने ये बदसूरती वाले जो मिजाज हैं ये कहाँ से ले लिए ये तंग नज़र माशरे से इस माशरे में क्या था घटिया सोचें थी जाते थी पाते थी कौमे बरादरियाँ इन चक्करों से हम निकल ही नहीं सके अभी तक वजह वो तो सैकड़ों साल रहे हिंदुओं सिखों के माशरे में तो कैसे पता चले इस्लाम क्या है उनकी आदतें पड़ गई हमारे ऊपर वो रंग चढ़ गए हजरत अबूजर रजी अल्लाह तहों ने कह दिया हजरत बिलाले हबशी को ओ हबशन के बच्चे क्या कहा ओ हबशन के बच्चे ओ, बात तो ठीक थी इसमें गलती भी नहीं थी वो हबशी कबीले से थे हबशन के बच्चे थे बात तो ठीक है दुरुस्त है रोने लग गए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो शिकायत कर दी कि मुझे इसने ऐसे कहा तो आप मेंबर पे तशरीफ़ फरमाए हुए आपने फरमाया कि मैं तो समझा था कि मैंने आकर सारी जहालतें खत्म कर दी हैं। ये जहालतें ये फजूलियात ये हंसी मजाक एक दूसरे को तंज करना ये सारी जहालतें तो मैंने मिलिया मेट कर दी थी अपने पैरों के नीचे रोन दी थी ये तुम्हारे अंदर अभी तक कैसे हैं हजरत अबूजर ने हजरत बिलाल हबशी से माफी मांगी सिर्फ माफी नहीं मांगी हजरत बिलाल का पैर पकड़ के अपने मुंह पे मलते थे अपने चेहरे के ऊपर मलते थे रसूल पाक का नहीं किसका और जिसकी दिल शिकनी हुई है उनका पांव अक्सर पकड़ के जो अपने चेहरे पे फेरते थे कि तुम हमारे महबूब के महबूब हो फिर इतने मोहतात हो गए थे साहबा क़राम के सारे हजरत बिलाल को या सैयद ना बिलाल क्या के पुकारते थे साबित क्या हुआ इस वाकया से हासिल क्या हुआ सच्ची बात जो दूसरे को नागवार गुजरे किसी की दिल शिकनी का बायस हो वो भी शरीय मुहम्मदी में जायज हरगिज़ नहीं है तंज करना मजाक करना हुजत करना दूसरे को ठट्ठा करना ये हमारे इस्लाम में हराम है पुराने मजीद में इसका जिक्र है और हम ये सारे काम करते हैं हमें चस्के लेने का दूसरे को तंग करने से मज़ा आता है वजह क्या है वजह यह है कि हमारा मिजाज रसूली मिजाज नहीं बना हमारा शौर शूर मोहम्मदी वाला नहीं बना भी तो ये हमें हासिल करना पड़ेगा समझना पड़ेगा सीरत रसूल को पढ़ें समझें अपनाएं, अपनाएं अपनी जिंदगियों के ऊपर तो ये हम देखते हैं मस्जिदें बनती हैं खूबसूरत मीनार बनाए जाते हैं खूबसूरत कालीन बिछाए जाते हैं नक्शो नगारियों वाले किसकी क्या वजह वजह क्या है अल्लाह खूबसूरत है अल्लाह की इबादत करनी जिसकी इबादत करनी है वो जब इतना खूबसूरत है तो उसके लिए माहौल भी खूबसूरत होना चाहिए पुराने पाक के अंदर देखें आप कैसी कैसी खतियां कैसे कैसे जो हैं वो रस्मत के अंदर 1400 साल की तारीख में कितने कुरान लिखे गए कभी गए कुरान महल में बादशाही मस्जिद में कभी देखें कुरान पाक के नुस्खे वहाँ गैलरी बनी हुई है तो खैर बात ये हो रही थी कि अल्लाह की बनाई हुई जो सिफात हैं जैसे पिछली दफ़ा बात हुई कि अल्लाह की ज़ात और अल्लाह की सिफात ये दोनों मिल जाए तो बनती है कायनात अल्लाह की जात अल्ला और अल्लाह की सिफात ये दोनों ये मिल जाए तो बनती है कायनात तो फिर अल्लाह फरमाता है ये कुमा, जीबान तुम मेरी कौन कौन सी नेमतों को जुट टमाटर की शक्ल देखें कैसी है अदरक की शक्ल और है टमाटर का रंग कौन सा रेड अदरक का, खरगोश का आंखें उसकी, सुर्ख ये किसने बैठकर पूरा स्क्रिप्ट तैयार किया है कुन तो कंजन मकफिया अल्लाह फरमाता है मैं छुपा हुआ खजाना था कायनात में कुछ भी नहीं था हु का आलम था मैंने सोचा कि मैं पहचाना जाऊं लाखों साल करोड़ों साल गौर फिक्र होता रहा कायनात में हु का का आलम था था कुछ नहीं नहीं आदम का भी वजूद नहीं था तो एक खजाना था लेकिन छुपा हुआ था तो फिर मैंने सोचा कि मैं पहचाना जाऊं अब जाहिर है पहचाना जाना था मैं खालिक हूं तो उसके लिए शर्त है कि आगे मखलूक हो मखलूक हो मुझे माने मैं खुदा हूं अकेला ही खुदा हूं उसका क्या फायदा कोई मानने वाला हो कोई इबादत करने वाला हो तो फिर मैंने मखलूक को तखलीक किया तो ये कायनात वजूद में आ गया जी हाँ फिर अल्लाह की ज़ात जो है वो मुहिब है तो एक महबूब भी बनाना था एक महबूब बनाना था फिर उसको जो है सजाना था फिर उसको सबसे आखिर में भेजना था एक लाख चौबीस हजार के बाद कलीम के बाद सफी के बाद खलीफातल्ला के बाद खलीलुल्ला के बाद जबीहुल्ला के बाद एंड में रूहुल्ला उल्ला ईसा के बाद एंड में आकर कौन आए मोहम्मद रसूल हबीबुल्ला अल्लाह के हबीब अल्लाह के महबूब दांतों का रंग कैसा होता है सफ़ेद होता है अगर नीले रंग होते तो कैसे लगते जिन भूत लगते उसकी सिफ़ते मुशरी ने यह मुनासिब नहीं समझा यानी इंसान की तखली लकद खलक नल इंसानफ अहसान तकवीम मैंने इंसान को आसन तरीन अंदाज में पैदा किया इससे आला तरीन कोई शाहकार कोई डिजाइन हो सकता ही नहीं है जो मैंने बना दिया परफेक्ट और एंड मुसवर ने अपनी मुसवरी की हद कर दी और कलम कलम तोड़ दिया जो कुछ बनाना था बना दिया और कलम तोड़ दिया कलम को हो गया कलम को एक साइड में रख दिया अब उसके बाद कायनात सारी वजूद में आ गई उसमें मछलियां भी आ गई मछलियां है कभी फिश फार्म देखे हैं बड़े बड़े कितने रंगों की होती हैं बेशुमार कलर गोल्डन कलर सिल्वर कलर और ऐसे ऐसे रंग बंदा हैरान हो जाता है परेशान हो जाता है ये कौन बना रहा है हमारा खुदा जो है ये ब्लैक एंड वाइट खुदा नहीं है हमारा खुदा ब्लैक एंड वाइट खुदा नहीं है रंग, रंगीन खुदा है इतने रंग लेता कहाँ से है कभी गौर फिक्र किया